बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद कज़ाफ़ी है और मैं कोटली आज़ाद कश्मीर का रहायशी हूँ। मेरे भाई काफ़ी अरसे से सऊदी अरब में मजदूरी कर रहे थे, वहाँ पर वो काम वगैरह कर रहे थे। तकरीबन 1 साल गुजरने के बाद उनको जो है ना शायद के निसा की और मोरों की दर्द का वो शिकायत हुई। वहाँ पर डॉक्टर्स को काफ़ी चेक करवाने के बाद जब उधर से कोई फाका ना हुआ तो भाई को मैंने कहा कि आप पाकिस्तान आइए, हम आपका यहाँ पर इलाज करवाते हैं। तो जो ही भाई को मैं जब लेकर आया था एयरपोर्ट से, तो हम उनको उठा कर लाए थे। उनकी दर्द की नोयत ऐसी थी कि हम उनको उठाकर गाड़ी में लिटा कर बड़ी मुश्किल से घर लेकर आए। शाम को फिर हम किसी अस्पताल में चले गए। वहाँ डॉक्टर जो न्यूरो सर्जन बैठते हैं उनसे हमने बात की। उन्होंने MRI करवाई। MRI चेक करने के बाद उन्होंने जो है ना फिर हमें एडवाइस की कि ऑपरेशन जितना जल्दी हो सके इसके ऑपरेशन की ज़रूरत है। उसके बाद हम तो फिर सोचे विचार के लिए कुछ डॉक्टर से वक्त लिया। फिर कुछ जानने वालों की तरफ से किसी ने बताया कि पाकिस्तान में जो है ना CPT एक अदारा है, डॉक्टर साहब हैं डॉक्टर अहमद शहजाद साहब, पिंडी में उनका क्लिनिक है, निसार अस्पताल जो है यहाँ पर। तो हमने चलो कहा कि ट्राई कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं, चलो यहाँ पर चक्कर लगा लेते हैं। फिर हमने यहाँ पर आए, चक्कर वगैरह लगाया और डॉक्टर साहब से मिले। तो जब हम पहले दिन आए थे तो दर्द तो जो है ना वो तो आपको मैंने पहले बताया कि हम भाई को एयरपोर्ट से उठा कर लाए थे। तो जो ही हम डॉक्टर साहब के पास आए तो उन्होंने जब मरीज को देखा और MRI जो है वो उन्होंने जब चेक की तो उन्होंने जरूरी जो तफसीलात पूछी, हम बताने के बाद उन्होंने जब फिर पेशेंट को स्ट्रेचर पर ऊपर लटाया और उन्होंने अपना जो है ना उसको इलाज करवाया। और विदाउट मेडिसन, विदाउट इंजेक्शन, उन्होंने एक्सरसाइज के जरिए उनके जो है ना, और आप यकीन माने कि पहले दिन ही जो रिजल्ट हमारे सामने था वो तकरीबन 70 से 80% जो है ना वो दर्द जो मेरे भाई का था वो खत्म हो गया। तो हम तो हैरान हो गए कि इस तरह भी बगैर दवाई और टीके के इस तरह भी पाकिस्तान में इलाज है। लोगों को पता है, हमें पता ही नहीं है। हमारे कितने जाने वाले लोग हैं ऑपरेशन करवा कर बैठे हुए हैं, काट कर बैठे हुए हैं, तो फाका फिर भी नहीं है। तो फिर डॉक्टर साहब ने हमें कहा जी कि 3 दिन आपने हमारे पास आना है और आपने एक दिन में 2 सेशन करने होते हैं, तो आपको टोटल 6 सेशन करवाएंगे। और उसके बाद आपने जो है ना हमारे बताए हुए जो अमल तरीकाकार है उसको आपने फॉलो करना है और उसके बाद इंशाल्लाह रिजल्ट जो है ना आपके सामने होगा। हमने 3 दिन पूरे किए और अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना आज रिजल्ट जो है ना वो तकरीबन जो है ना 100% से भी ऊपर जो है ना हमें वो महसूस हो रहा है जी। बिल्कुल दर्द है ही नहीं, मोरों का हमें प्रॉब्लम है ही नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो और हम लोगों को ये हमारा अपना ज़ाती जो है ना वो तजर्बा है। तो मैं लोगों को और जो है ना इस चैनल के थ्रू एडवाइस करूंगा कि आप जो है ना एक दफ़ा CPT जो इस किस्म के लोगों का मसला है मोरों का और के निसा का, वो आए CPT पाकिस्तान में आए, रावलपिंडी में निसार अस्पताल पेशावर रोड के ऊपर इनका है। तो इंशाल्लाह मैं अपना ज़ाती एक्सपीरियंस से कह सकता हूँ कि आप ऑपरेशन से और बाकी कितनी तकलीफों से आप बच जाएंगे। तो ये हमारा अपना हम किसी की सुनी सुनाई बात को मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं बकायदा खुद जो है ना ये हमारे ऊपर बीती है, मेरे भाई के साथ ये बीती है और हमने इसका जो है ना वो इसके ऊपर अमल किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज 100% से भी ज़्यादा अभी भाई जो है ना ठीक होकर जैसे 3 दिन में टोटल होकर जा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम शुक्रगुजार हैं CPT डॉक्टर अहमद शहजाद साहब का, जिन्होंने जो है ना पाकिस्तान में ये इस तरह का लोगों के लिए जो है ना इतना आसान इलाज, सस्ता और आसान इलाज। और आप यकीन माने जब मैं अस्पताल गया था तो उन्होंने हमसे ऑपरेशन के 80,000 रुपया उन्होंने मांगा था। तो अभी हम इधर से 80,000 पैसे तो चलो कोई मसला नहीं होता, मगर यह है कि इलाज उसके बाद भी जब लोग मैंने देखा है कि लोग दाएं बाएं भी इलाज करवाने के बाद फिरते रहते हैं। तो इसलिए मैं कहूँगा कि सबसे पहले अगर आप इधर आएँ CPT में रावलपिंडी में, इधर अल्हम्दुलिल्लाह हम कहेंगे कि आपको अफाका जरूर हो। थैंक यू, थैंक यू। सीधा रही। हाँ
बस करा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसन जावेद मेरा बेटा था जिसको L4 और L5 डिस्क का मसला था, तो हम बहुत परेशान हो गए थे। हम सबसे पहले ये बिलाल हॉस्पिटल है, वहाँ एक डॉक्टर भुट्टा साहब बैठते हैं, उनके पास हम जब इसको लेके गए उस टाइम हमारा MI याद नहीं था, तो उन्होंने कहा यार इसको शकीका का दर्द है, तो आप ऐसा करें कि मैं कुछ दवाइयाँ भी लिख के देता हूँ, फिज़ियोथेरेपी ये करवाए ठीक हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है जी। उन्होंने कुछ दवाइयाँ भी हमें लिख के दी और फिज़ियोथेरेपी भी हमने शुरू कराई। तकरीबन मेरा बेटा 10 दिन वहाँ जाता रहा है फिज़ियोथेरेपी के लिए। तो उसके बाद 10 दिन के बाद थोड़े दिनों बाद दोबारा दर्द शुरू हो गया, तो फिर हम चले गए। एक ब्रिगेडियर इशफाक साहब बैठते हैं, वो इस बिशारत हॉस्पिटल में, उन्होंने मेरा ऑपरेशन 2006 में किया था, तो मैं उनके पास चला गया। उनके पास मैं गया, एक विज़िट किया, उन्होंने काफ़ी दवाइयाँ वगैरह दी, फिर दूसरा विज़िट किया, दवाइयाँ उन्होंने दी, तीसरा विज़िट किया, तो उन्होंने कहा यार कि ये सही नहीं हो रहा है, तो बेहतर यही है कि इसका हल यही है कि आप ऑपरेशन करवा लें। मैंने कहा कि चलो देखते हैं। उन्होंने कहा चलो फाइनल ये है कि तीसरे विज़िट आपने किया, मैं एक दफ़ा फिर ट्राई करता हूँ, आपको दवाई देता हूँ तो इसको खिलाएँ, तो फिज़ियोथेरेपी भी करवा लें। मैं फिज़ियोथेरेपी का नाम मुझे पता नहीं है, उन्होंने कुछ लिखा था, तो जब बेटे ने देखी तो बेटे ने वो देखा तो उन्होंने कहा कि ये तो ये वाली तो मैं करवा रहा हूँ बिलाल, लेकिन फिर हमने दोबारा शुरू करवा दी बिलाल अस्पताल से फिज़ियोथेरेपी। फिर इसने तकरीबन 1 हफ़्ता फिज़ियोथेरेपी करवाई, लेकिन उससे कोई फ़र्क ना पड़ा। फिर हमें किसी ने बताया कि आप जो है वो चले जाएँ शफा में, वहाँ एक इंजेक्शन लगाती हैं, वो पेन सेक्शन है, तो वहाँ जब हम गए तो उन्होंने हमें कहा कि ठीक है हम आपको इंजेक्शन लगाते हैं, लेकिन गारंटी कोई भी नहीं है इसकी ना, तो रिस्क की बात है कि आपका बेटा ठीक हो जाए वरना ऑपरेशन ही है। तो हमने फिर वहाँ इंजेक्शन लगवाया। इंजेक्शन लगवाने के बाद 2 हफ्ते ये बिल्कुल ठीक रहा है। 2 हफ्ते बाद इसको दोबारा जो है वो पेन शुरू हो गई, तो फिर हम इसको, मैंने कहा कि आप यही करते हैं कि ब्रिगेडियर के पास चले जाते हैं और ऑपरेट करवा लेते हैं, लेकिन फिर हमें किसी ने बताया कि ये निसार हॉस्पिटल है पेशावर रोड पे, यहाँ CPT सेक्शन है, तो वहाँ आप जाके एक अहमद शहजाद साहब डॉक्टर है, तो वहाँ जाके उनसे रब्ता करें। जब हम जहाँ पे आए तो इनसे मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि रिपोर्ट वगैरह देखी, तो उन्होंने कहा कि इसकी L4 और L5 डिस्क में फ़र्क है, और ये जो है आप सेक्शन भी करवाएं तो तभी बच्चा ठीक हो सकता है। हमने इनके पास आए और सेक्शन करवाए, तकरीबन दो एक दिन करवाए थे, दूसरे दिन फिर 2 इन्होंने किए, फिर तीसरे दिन भी 2 इन्होंने किए। अब बच्चे से हमने पूछा है तो बच्चा कहता है जी मेरा बॉडी तकरीबन बिल्कुल रिलैक्स हो गई है। तो अल्लाह के फजल से अब और अल्लाह के करम से इंशाअल्लाह ताला हमारा बेटा ठीक हो रहा है। अल्लाह ताला मैं भी आपको कहता हूँ कि एक दफ़ा अगर आपको ये मसला है तो यहाँ रब्ता कर लें, ताकि आपको भी कोई सहूलत मिल सके। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नईम चौधरी है। मैं पीछे से गुजरात का हूँ और यहाँ पे सेटल हूँ इस्लामाबाद में, और मैं पिछले कुछ 4-5 माह से बहुत तकलीफ में था शकीका की, और L4 L5 का मसला था मुझे, और मैंने काफ़ी जगहों पे जाके इलाज करवाया है। कभी शफा जा रहा हूँ, कभी कहीं जा रहा हूँ, वहाँ से बस बोली ऑपरेशन कराएं। तो इसके अलावा मैंने काफ़ी हकीमों के पास गया हूँ, लेकिन मुझे कहीं से आराम नहीं आया, और मैं पिछले 3 दिन से यहाँ से मैंने ट्रीटमेंट करवाई और काफ़ी मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ, अल्लाह का शुक्र है ये CPT से। और इसका इलाज दवाइयाँ नहीं है, ऑपरेशन नहीं है, सबसे अच्छा इलाज यही है कि अपने जिस्म की एडजस्टमेंट करवाएं। और मैं काफ़ी जो था मेरा बैलेंस आउट था, और ये डॉक्टर अहमद शहजाद साहब ने मेरा काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट किया, और अल्लाह का शुक्र है मैं 3 दिन में से 70-75% से पेन मेरा ख़त्म हो गया, और अल्लाह का शुक्र है। बाकी जो रह गया वो मैं परहेज़ करूँगा और रेस्ट करूँगा, उसके बाद मेरा ये अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा इलाज है ये CPT। और मैं यही कहता हूँ कि आप जिसको भी ये L4 L5 का मसला है, शकीका का मसला है, और वो ये तरीका जो इन्होंने डॉक्टर साहब ने किया है, ये सबसे अच्छा तरीका है, ये जिस्म की एडजस्टमेंट, और ये आज़मा के आप देख लें और इंशाअल्लाह ताला आप बेहतर हो जाएंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कायनात आसिफ है। मेरा मोरों का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। 2 साल पहले तकरीबन गिरे थे, टाइल्स से स्लिप हो गई थी, तो इस वजह से मेरी बैकबोन में बहुत पेन थी। मैंने काफ़ी जगहों पे चेक करवाया था, लेकिन कोई
इतना ज़्यादा फर्क नहीं हुआ था। तो अभी ये 3 दिन साथ सेशन हुआ था, 6 सेशन है, 3 दिन भी हो जाते हैं और इससे अब तकरीबन मेरा पूरा बिल्कुल ठीक है 100%। और कुछ एक्सरसाइजेज हैं वो करनी है और सेशन है ये 3 दिन का, उससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लोगों के लिए क्या सजेशन है? आप ये CPT है निसार हॉस्पिटल रावलपिंडी में, आप यहाँ पे आए ज़रूर ठीक हो जाएगा। थैंक यू।